साथ अमूल्य है, इसको गैस्ट्राइटिस है, बैक पेन भी है और ये बाय बर्थ फ्लैट फीट भी है। अब पूरा फ्री है बैक। वेलकम फ्रेंड्स, मेरे साथ अमूल्य है। अमूल्य 18 साल का है, 12th का एग्जाम दे रहा है, मेडिकल की तैयारी कर रहा है। ये पटना से बिलोंग करता है, यहाँ पे दिल्ली में अकेले रहता है। एग्जाम के टाइम पे इसको बड़े यानी कि एग्जाम जो लास्ट था उसमें इसको काफ़ी दिक्कत रही। इसको गैस्ट्राइटिस है और इसका वॉमिटिंग भी हो रही है, बैक पेन भी है। और आप सबको ये बताना चाहूँगा, जब गैस्ट्राइटिस होती है, गैस की प्रॉब्लम होती है, तो स्टमक के अंदर जब एसिड रिफ्लेक्स बहुत ज़्यादा पढ़ाई तूने एसिड रिफ्लेक्स सो एसिड रिफ्लेक्स जब सोडियम पोटेशियम पंप एक्टिवेट हो जाता है, ज़्यादा बनना चालू हो जाता है, तो गैस्ट्राइटिस होने लग जाती है। गैस्ट्राइटिस वैसी नहीं होती जैसे कि बहुत सारे व्यूअर्स जानते हैं कि गैस बन रही है, जैसे कि किसी इंजन में या किसी और चीज़ में बनती है। गैस्ट्राइटिस एक कंडीशन होती है जिसके अंदर सोडियम पोटेशियम पंप एक्टिवेट होने की वजह से हाइड्रोक्लोरिक एसिड स्टमक के अंदर बनना ज़्यादा चालू हो जाता है। वो स्टमक की लाइनिंग को डिप्लीट करना चालू कर देता है, तो उस वक्त हम पेंटाप्रेजोल, पेंटॉप, ये सारी मेडिसिन देते हैं। ये अभी खाना भी नहीं खा पा रहा है, इसकी मम्मी बहुत परेशान है। और जब भी गैस्ट्राइटिस होती है तो डायरेक्टली लो बैक पे पेन आना शुरू हो जाता है। इसके साथ साथ क्योंकि इसने थोड़ा वेट भी बढ़ाया हुआ है, बाहर का आजकल ज़्यादा खाता है, राइट? क्या है फेवरेट तेरा? मोमोज, पिज्ज़ा। क्योंकि बच्चे बाहर रहते हैं तो जो इजी फूड होता है वही सबको अच्छा लगता है। मैं इसका एडजस्टमेंट करूंगा। और ये बाय बर्थ फ्लैट फीट भी है, तो मैंने इसको, ये देख लें, ये इसका जो लेफ्ट साइड है, देखिए पूरा अंदर की तरफ झुक रहा है। अभी देखें, है ना, ये देखिए पूरा, ये टांगे और पैर ना बिल्कुल सीधे होने चाहिए। देखिए ये पाँव अंदर की तरफ जा रहा है, ये देखिए अंदर पूरा गड्ढा इसका खत्म हो गया है। इसमें हल्का सा गड्ढा है बट वो भी फ्लैट फीट जैसा ही है, तो उसकी वजह से अब ये यहाँ से मोटा होना चालू हो जाता है, क्योंकि वजन सब अंदर पड़ता है। उसकी वजह से घुटने अंदर जाते हैं, कमर अंदर जाती है, इसलिए इसका साइज यहाँ से ये बढ़ता रहता है। तो मैंने बताया जब ये ठीक हो जाए तो इसको हम इंसोल दे सकते हैं, ताकि ये प्रॉब्लम इसकी अभी तो क्योंकि यंग है, ठीक हो जाएगा, ये ज़्यादा खराब नहीं होगा। इजी करेंगे, इजी टर्न कर लेंगे मेरी तरफ। बहुत स्टिफ है मेरी तरफ, रिलैक्स, इजी, सर नीचे मोड़ेंगे उस तरफ, नीचे वाला सीधा, मेरे बारे में या इस क्लिनिक के बारे में कैसे पता चला? मैं ऑनलाइन देख रहा था। क्या देख रहा था? बेसिकली आपके फील्ड का मेरे को नाम, हाँ एग्जैक्टली, तो वो मेरे को ध्यान में था, तो मैंने उस हिसाब से सर्च किया। तो उसके बाद मेरे को ऑनलाइन टॉप रिकमेंडेशन आप पे आया। मेरे पास में था, इसलिए टॉप रिकमेंडेशन आया, पास ही में रहता है। और मम्मी को बताया था क्या होने वाला है? जो मम्मी साथ में, मम्मी को ऐसा कुछ आइडिया नहीं था। कुछ आइडिया नहीं। अगर आपको पता होता कि मैं ये सारी चीजें करता तो आप लेके आते इसको? नहीं, अगर आप घर पे बताते तो मुझे मतलब बेटर हो जाए, हाँ, बस इसी चीज से था। और अब चल के देख या फील करके देख, अब पूरा फ्री है बैक। फ्री है? हाँ, पूरा फ्री हो गया। अब कुछ भूख जैसी फील हो रही है? नहीं, अभी तो ऐसा कुछ नहीं, अभी पानी पिया था, लेकिन बट स्टिल बहुत पहले से बहुत बेटर लग रहा है। मुझे भी जब ऐसे देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि काश तू पहले आ गया होता तो मुझे इतना परेशान नहीं हो। 3 दिन से हो रहा था, मेरे को लगा आज ठीक हो जाएगा, लेकिन नहीं, फिर अल्टीमेटली आना ही पड़ा।
ठीक है, जब लिखा होता है मिलना, जब हीट होना, ये 2-3 दिन परेशान हुआ था। अब देखो उसकी चीज पीछे से, आप भी देखो, अब ये झुका हुआ है ना एक तरफ, पूरा इसके देखो पीछे, फिर हाँ पीछे का, ये देखो एक झुका हुआ है ना इसकी कमर, इस तरफ झुक रहा है ना, सारा वजन डाल रहा है, ये सारी चीजें बाहर निकल रही हैं, इसका पोस्चर बिल्कुल स्ट्रेट, पीछे से हाथ पीछे देखो सर, कंधे भी देखो, ये सारी चीजें ये झुकी, ये पेंट से भी आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये चीज रुकावट की तरफ जा रही है, वो पाँव की वजह से। अगर हम पाँव को सीधा नहीं करेंगे तो ये धीरे धीरे इसके साथ ये और पेंट। एक्चुअली जो मेरा एक साइड का पैर है मतलब मेरा यूं हो जाता है, तो वो फ्लैट फुट की वजह से है। फ्लैट फुट की वजह से, फ्लैट फुट में के साथ साथ प्रोनेशन होता है, तो ये पढ़ लेना प्रोनेशन और फ्लैट फुट, ठीक है। तो इसका इलाज इंसोल होता है, ठीक है। वेट कंप्लीट करना पड़ेगा, वरना मेरी इंसोल कम काम करेगी, वेट अगर कम हो जाएगा तो इंसोल जल्दी काम करेगी। तो थैंक यू व्यूअर्स, चैनल को लाइक करें, जो भी चैनल को लाइक कर देना, ठीक है, शेयर भी कर देना, है ना, सारे ग्रुप में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।